वैसे एक टाइम पे तो एक ही के साथ करना है ना जी। That's up to you. वो मैंने पहले कभी किया नहीं है, पर नीड्स तो होती है ना जी, और ये नीड से ज्यादा ग्रीड लगती है। I love being greedy. एक से अच्छे 4, why not जी? Of course, तुम स्मार्ट लड़की हो। यहाँ एक की जगह 4 मिलेंगे। आप सबने पहले किया है क्या? ये पीएचडी है, हम बाकी सब तो बस लेट इट गो सोच के ट्राई कर रहे हैं इनकी लीडरशिप में। कम ऑन जस्मीन, छुट्टी मनाने बैंगलोर आई हो, बढ़िया मेमोरीज ले जाओ, वरना लुधियाना जाके सोचोगी ट्राई किया होता तो। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। Cheers. Shall we? I'm so excited. Wow, I like her. ये सब चटनी की वजह से कर रहा हूँ, by the way. I'll tell you later. Pillow talk? कहाँ से हो? यहाँ से आता हूँ। यहाँ से। अरे रुको, मैं भी आ रहा हूँ। मैं वहां से आता हूँ। मैं नीचे से आऊँ? Excuse me, इस साइड प्लीज। इला, इला। रिंजी? मैं वो foursome. Have fun, guys. Akhil Rao, let it go. क्या हुआ? Well, everyone seemed quite happy amongst themselves, and I stopped gate crashing parties when I was 13 years old. But रिंजिंग लगा हुआ है। Oh fuck yeah! I mean, Olympics में अगर ये स्पोर्ट होता, तो रिंजिंग इंडिया के लिए गोल्ड मेडल्स की लाइनें लगा देता। Oops. I got a dinner at home with the parents. You want to join us? फाइसम से सीधा माँ बाप से मिलना? It's a bit much. Next time? But you can drop me off on the way. You don't want to stay? ये सब तो मैं तुम्हारे लिए कर रही थी। तुम नहीं तो मैं नहीं। But you know what? I'm glad we're back together. Guys, क्या हम कोई फैमिली मोमेंट रिक्रिएट करना चाह रहे हैं? You know, जब हम साथ में टीवी देखते थे, which in my memory has happened only twice, क्योंकि माँ को वर्क कॉल्स थे और बाबा को सत्संग अटेंड करना था। Don't be like this, Akhil. Like what? Myself? आप हमें क्रूज के फोटोज दिखा रहे हो क्या? Hi, hello, बच्चों. Oh, so nice. Akhil, sit up straight, please. माँ, ये कहाँ के बच्चे हैं? ये हमारे बच्चे हैं। मतलब ये रामनाथ विद्यालय के छात्र हैं, अनाथालय हैं। हमारा पोस्ट रिटायरमेंट प्लान है इनकी देखभाल करना। We've adopted this orphanage. कल सुबह यहीं जा रहे हैं। रमेश, विनिल, सीता, राखी, पिंक ड्रेस। ओह, ये हम बाली से लेके आए थे। कितनी सुंदर लग रही हो तुम इस पिंक ड्रेस में। थैंक यू मैडम। वेरी नाइस। कैसे हैं गगन जी? सब ठीक गायत्री जी, राव जी, हम मिलेंगे कल फिर? जी, हम लोग यहाँ से 6 बजे निकल जाएंगे। इन्होंने हम दोनों की जिंदगी तो बर्बाद कर ही दी। अब पूरा स्कूल का विनाश। इतनी क्यूट है। I feel bad for them यार। देख, सिर्फ कल तक झेलना है। So, let it go.